सो गाइस तो आज हम जैसे जैसे ही निकले भाई हम लोग ब्लॉग बना के लिए, ठीक है। मेरे गाड़ी में भाई, मेरे बाइक में NS पल्सर में भाई 125 में भाई आप लोग भाई कुछ ऐसे आवाज़ आ रहा था भाई, बहुत ही भाई गजब आवाज़ आ रही है। जब अचानक से इंजन से भाई धक धक की आवाज़ें आ रही थी, बहुत तेज़ आ रही थी, ठीक है। थोड़ा सा भी एक्सीलेटर लेने पर चाहिए, थोड़ा सा लोड लेने पर बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, तो ठीक है। तो यहाँ पर मैंने चला कि चलो सर्विस सेंटर से आते हैं, उधर से भी ब्लॉग बन जाएगा और उधर भी हमारा सर्विस भी हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं भाई ब्लॉग में भाई, आप लोगों को फुल डिटेल आप लोग वीडियो भी कहीं पे भी क्लिप मिले तो भाई यहाँ पर आप लोग देखने को मिल जाएगा। जैसे मैं ये मैंने क्लिप दिखाया है, फिर से ये राइट साइड में आप लोग क्लिप दिखाया, ठीक है। तो इस तरह से भाई जो भी क्लिप मिलेगी आप लोग भाई दिखाता रहूँगा, ठीक है भाई। पूरा जूम इन नहीं है भाई, उतना कैमरा कैमरा क्वालिटी नहीं है, मगर फिर भी आप लोग भाई पूरा भाई सही से दिखाऊंगा, ठीक है। इधर के साइड में भाई एक, इधर काला साइड में भाई मैंने यहाँ पर एक क्लिप दिखा भाई, फुल रसियन लड़के जैसा भाई था, ठीक है। आप लोग समझ सकते हो बात को, ठीक है। उस था, आप लोग भाई चाहो तो जाकर देख सकते हो, ठीक है। ये हमारा है बिशनपुरा का व्यू भाई। बिशनपुरा में हम लोग आए यहाँ पर, थोड़ा सा चाय नाश्ता पानी वगैरह हम लोग किए यहाँ पर, थोड़ा सा मतलब जो भी समझ सकते हो भाई, जो भी लड़के खाते हैं वो भी हम लोग भी खाते हैं, ठीक है। इधर से हम लोग खा लिए, इधर से भाई ये ट्रक वाला भाई थोड़ा सा भाई क्रैश होने से बच गए यहाँ पर, ठीक है। आगे चलते हैं इधर से साइड से। आगे भाई बिशनपुरा भाई, आप लोग को पूरा बिशनपुरा भाई माहौल खत्म था, ठीक है। यहाँ पर भाई एक ही क्लिप मिल पाई हम लोग को यहाँ पर, सिंपल से यहाँ पर आप लोग क्लिप देख सकते हो। यहाँ पर आप लोग को एक ही क्लिप मिल पाई है भाई, बहुत ही शाम का टाइम हो चुका था, लगभग हमारा भाई यहाँ पर 4 बज गए थे, ठीक है। 4 बज के कुछ मिनट पर हम लोग घर से ही चले थे, ठीक है। क्योंकि भाई मेरा दोस्त ने भाई बाइक को लेकर भाई चला गया था भाई कुछ काम से लिए, ठीक है। तो मैं भाई बाइक लेकर आया, जब तक मैं भाई थोड़ा सा घर के काम वाम निपटा लिया, उसके बाद हम लोग भाई यहाँ से निकले, ठीक है। यहाँ से निकले तो भाई 4 बज गया था भाई 4 बजे भाई कुछ भी क्लिप मिलने का भाई चांसेस नहीं था भाई यहाँ पर। फिर भी थोड़ा बहुत क्लिप मिला है भाई, वो आप लोग दिखा दूंगा भाई, वीडियो भी देख सकते हो। 2 मिनट 47 सेकंड का ही वीडियो हमारा है, ठीक है। यहाँ पर कुछ अच्छे भाई क्लिप यहाँ पर नहीं मिले हैं, फिर भी यहाँ पर कुछ काम लग मेरे मिल गया, जैसे मैं आप लोग अभी भी देखा, ठीक है। इधर से हम लोग पूरा से चलते हैं। बहुत ही स्पीड था भाई हमारा भाई, यहाँ पर भाई देख सकते हो यहाँ पर SBI फ्रॉड चल रहा है भाई साहब, बैठ के भाई मोबाइल में लगा जा रहा है, ठीक है। कोई भी बात नहीं, अच्छा है भाई। यहाँ पर भाई जो क्लिप दे ये देख रहे हो भाई, इस पर भाई मैं एक बात बोलूँगा, ठीक है। अपने हुस्न पर इतना भी घमंड मत कर ए जाने मन, तेरे से अच्छे मैंने इंस्टाग्राम पर नाचते हुए लड़कियों को देखा है, ठीक है भाई। ये वाला अच्छा क्लिप था, ठीक है भाई। ये वाला शायरी कैसा लगा भाई, शायरी अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ये हमारा बरहड़िया का क्लिप है, यहाँ पर बरहड़िया का भाई चरमानी आप लोगों को सामने आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ये चरमानी है। यहाँ पर भी माहौल पूरा शांत था, ठीक है भाई। थोड़ा सा भी आप लोग को यहाँ पर अच्छा क्लिप नहीं मिला भाई। सो तो हम लोग यहाँ पर पहुँच चुके हैं, यहाँ पर बरहड़िया पहुँच चुके हैं, यहाँ पर सर्विस सेंटर ही पोस्ट हम लोग को पास में ही है, ठीक है। सो भाई तो इसका भाई दूसरा भाई पार्ट आप लोग को भाई मिल जाएगा भाई, कल डेट में मिल जाएगा, कल के दिन में मिल जाएगा। सो गाइस तो आई होप आप लोग वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लेना भाई, सपोर्ट करो भाई। इससे भी अच्छा आप लोग क्लिप दिखाऊंगा और आप लोगों को भाई और भी जानकारी